बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राबिज़ लाइफ में एक बार सबका बहुत-बहुत वेलकम है। कैसे हैं आप सब? होप्स आप सब बहुत बेहतरीन हाल में होंगे। सो जनाब, आज मैं आपके साथ अपना सीक्रेट हेयर केयर रूटीन शेयर करने वाली हूँ। बहुत सारी मार्केट में प्रोडक्ट्स हैं जो हमारे हेयर्स के लिए अच्छी होती हैं और नो डाउट्स कुछ अच्छी होती भी हैं, लेकिन यहाँ पे हम बात कर लेते हैं वो हेयर केयर प्रोडक्ट्स जो कि हमें मार्केट में नज़र तो आती हैं और नो डाउट उनसे लोगों को फ़ायदा भी होता है, लेकिन तो हम जो है आज इस चीज़ के बारे में बात करेंगे कि ऐसी कौन सी हमें हेयर केयर रूटीन अपनानी चाहिए अपने रोज़मर्रा लाइफ में, जिससे हमारे हेयर स्मूथ, शाइनिंग और टोटल जो हेयर फॉल है, हेयर डैंड्रफ है, जितनी हमें प्रॉब्लम्स हैं, उन सब से कैसे किनारा किया जाए। सो इन्हीं सब के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो जनाब, आज हम बात करने लगे हैं हेयर केयर रूटीन की, जो कि मैं अपनी हेयर केयर रूटीन आपसे शेयर करने वाली हूँ। सेल्फ केयर करना कुछ लग्जरीज में नहीं आता है, इसे हम वेस्ट ऑफ मनी नहीं कह सकते। ये लग्जरीज नहीं है, ये एक ज़रूरत है, ठीक है। जैसे हम अपनी स्किन केयर करते हैं, उसी तरह हमें अपनी हेयर केयर का भी रूटीन का ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि हम अपने बालों के साथ काफ़ी कुछ उससे काम लेते हैं। जिस तरह कि हम उनको बहुत ज़्यादा स्टाइलिंग करते हैं, हेयर स्ट्रेटनिंग हमारी रोज़ होती है और हमारे कर्लर्स यूज़ करते हैं, काफ़ी ज़्यादा मशीन्स हम अपने हेयर्स पे यूज़ करते हैं, लेकिन हेयर केयर हम नहीं वैसे करते हैं। मैं आपको बताऊं तो सीरियसली मेरे हेयर ट्रांसफॉर्मेशन सिर्फ इन्हीं प्रोडक्ट से हुई है, कॉलर से नहीं हुई, ठीक है। आज मैं जो आप लोगों को बात बताने लगी हूँ वो ये है कि मेरी हेयर केयर रूटीन में मैंने बहुत सारे शैम्पूज यूज़ किए हैं। मैंने डव यूज़ किया है, मैंने जितने भी अच्छे शैम्पूज़ हैं जो कि लगता है हम कहा जाता है कि ये अच्छे हैं, तो वो भी मेरे हेयर्स को अच्छे नहीं रहे। मेरे हेयर टोटल डैमेज रहे, टोटल जो है वो ग्रोथ नहीं हो पा रही थी, डैंड्रफ बहुत ज़्यादा हो गया था, ठीक है, स्प्लिटेंट्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे मेरे बालों के और बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स थी जिसको मैंने फेस किया। लेकिन नाउ माई हेयर्स इज़ टोटली रिपेयर्ड विद दीज काइंड ऑफ प्रोडक्ट्स विच इज़ मैं जिनके बारे में आज आपसे बात करने वाली हूँ। सो सबसे पहले मैं बात कर लूँ आप लोगों के साथ इस शैम्पू की, जो कि मैं यूज़ करती हूँ अपनी रूटीन में, ठीक। टोटल रिपेयर लॉरियल का शैम्पू है, ठीक है। ये शैम्पू हर शैम्पू का बाप है मेरे लिए। इसने मेरे बालों को जो रिपेयर दिया है ना, वो लिटरली किसी मैजिक से कम नहीं है, ठीक है। जिस तरह के आप शैम्पू यूज़ करते हैं अपने बालों पे, ठीक है, लेकिन वो शैम्पू आपको सूट करता है नहीं करता है, ये बड़ा मैटर करता है। अब ये जो शैम्पू है ये मुझे बहुत सूट किया था और आई थिंक ये सबको सूट करता है। इस शैम्पू की अगर आप टाइप देखोगे, ये टोटल रिपेयर है, ठीक है। इतना अच्छा ये शैम्पू है, मेरे डैमेज हेयर्स के लिए ये मैंने यूज़ किया था, बहुत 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 अच्छा मुझे इसका रिजल्ट्स मिले हैं और अब ये मेरी रूटीन में ऐड है, ठीक है। ये आप देख सकते हो, लॉरियल का ये टोटल रिपेयर 5 शैम्पू है डैमेज हेयर के लिए। अगर आपके हेयर्स टूट रहे हैं, बहुत ज़्यादा डैंड्रफ हो गया है, बाल बहुत ज़्यादा जो है वो हेयर फॉल चल रहा है आपका, ये वाला शैम्पू आप लोगों को मैं रिकमेंड करती हूँ, इसको आप यूज़ करो अपने डेली रूटीन में, ठीक है। सेकंड जो मैं अपने हेयर्स पे यूज़ करती हूँ वो ये है हेयर मास्क, ठीक है, एब्सोल्यूट रिपेयर का, नेचर नेस्ट बाय सना आबिद का। यार इसकी प्रोडक्ट्स की आप यहाँ भी मेरे पास कलेक्शन देख सकते हो, इस ब्रांड की कलेक्शन। ये नॉट फॉर दैट कि मैं इसको अभी कुछ टाइम से यूज़ कर रही हूँ। सबसे पहले तो आप ये बात अपनी एक्सेप्ट करें कि किसी भी चीज़ को रिपेयर होने में टाइम लगता है, ठीक है। जब भी आप प्रोडक्ट्स यूज़ करते हो ना, तो वो ओवरनाइट गेम नहीं होती है, उसको टाइम लगता है कुछ, उसके बाद जो आपको रिजल्ट्स मिलते हैं वो डेफिनेटली बहुत अच्छे होते हैं। मैंने इस हेयर मास्क के बारे में ऑलरेडी भी वीडियो अपलोड की हुई है और ये मेरा सेकेंड हेयर मास्क है जो कि नेचर नेस्ट बाय सना आबिद की तरफ से है। और ये हेयर मास्क आपके जो हेयर्स को ट्रांसफॉर्मेशन देता है ना, बाय गॉड नो वर्ड्स। आपके बाल बहुत ज़्यादा फ्रीजी हैं, ठीक है, आपके बालों की शाइन टोटल उड़ चुकी है, वो स्ट्रेटनर और रोज़ाना उनको हीट दे दे के, ठीक है। दिस हेयर मास्क इज़ जस्ट फॉर यू। आप इसको यूज़ करो, ये डेफिनेटली आपके डैमेज हेयर्स को टोटल स्मूथ कर देगा, टोटल स्मूथनेस प्रोवाइड करता है, ठीक है। आपके बालों का टेक्सचर इतना स्मूथ हो जाता है इसको करने के बाद, ठीक है। और हेयर्स की जो शाइन है वो भी इंक्रीज़ होती है इस हेयर मास्क की वजह से। इसके पीछे हाउ टू यूज़ और इसके इंग्रेडिएंट्स वगैरह भी लिखे हुए हैं, ठीक है, जो कि आपको दिख रहा होगा इस वीडियो में, ठीक है। ये मेरा सेकंड स्टेप होता है हेयर मास्क। और एक और बात, मैं कंडीशनर यूज़ नहीं करती क्योंकि मैं हेयर मास्क यूज़ करती हूँ। और अगर आप हेयर मास्क यूज़ करते हो तो आप कंडीशनर यूज़ नहीं किया करेंगे, वो फिर एक्स्ट्रा एक चीज़ है। अगर आप नहीं भी करोगे ना तो भी उसका कोई नुकसान होने वाला नहीं है, ठीक है। अगर आप शैम्पू के बाद मास्क भी यूज़ करते हो तो इट इज़ टोटली फाइन, ठीक है। मैं ऐसे ही करती हूँ, मैं फिर कंडीशनर पे पैसे वेस्ट नहीं करती हूँ, ठीक है। मैं उसकी जगह हेयर मास्क यूज़ कर सकती हूँ और इस हेयर मास्क को आप टोटल वीक में 1 to 2 to 3 टाइम यूज़ कर सकते हो। आई थिंक 2 to 3 टाइम आप इसको यूज़ कर सकते हो ईजिली, ठीक है, इस हेयर मास्क को। और ये जो आपको रिजल्ट देने वाला है ना, आप आके दुआएं दोगे यहाँ पे, ठीक है। सेकेंडली उसके बाद हम थर्ड पे बात कर लेते हैं हमारा हेयर सीरम। ये मेरी कुछ दिन की पहली वीडियो में आपने देखा होगा, ये सीरम मैंने रिसेंटली मंगवाया है। ये भी नेचर नेस्ट बाय सना आबिद की तरफ से ही है। ये सीरियसली दिस इज़ अ सीक्रेट हेयर सीरम। क्यों? क्योंकि ये मेरे बालों को अब, अगर मैं स्ट्रेटनर भी कर रही हूँ, अगर मैं अपने बालों को हीट भी दे रही हूँ, अगर मैं अपने बालों को जो भी उसके साथ कर रही हूँ ना, उसके बाद मैं इस हेयर को अप्लाई करती हूँ, मैं आफ्टर बाथ इसको अप्लाई करती हूँ,
ये मेरे बालों की स्मूथनेस कहीं नहीं जाने दे रहा, शाइन टोटली वैसी की वैसी रहती है, मेरे बालों की शाइन बिल्कुल गायब नहीं होती है, फ्रीजीनेस तो दिखती भी नहीं है अब मेरे बालों में, ठीक है। और जो फोर्थ मुझे इसका फ़ायदा हुआ है, मेरे हेयर फॉल बिल्कुल ख़त्म हो गया है, मेरा हेयर फॉल अब नहीं होता, बिल्कुल भी नहीं होता, ठीक है। और मज़े की बात यह है कि इन सब प्रोडक्ट्स के जितने भी फ़ायदे हैं, उन सब में ये चारों पांचों चीज़ें, ये हर प्रोडक्ट अपनी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेगा कि आपके बालों की चारों पांचों प्रॉब्लम्स जो हैं वो ख़त्म हो जाएं, ठीक है। जिस तरह के ये भी था, इसके पीछे भी इसके बेनिफिट्स लिखे हुए हैं, मेक्स हेयर स्ट्रोंगर, फ्रीजी फ्री, और ये होता है आपके बाल काफ़ी ज़्यादा ऐसे, जैसे वो क्या उसको बोलते हैं, दिखने में जैसे बाल लगता है बहुत मोटा बाल है, बहुत हैवी बाल है इसके, इस तरह के आपके बाल जो है ना वो फील होते हैं इस हेयर सीरम को अप्लाई करने के बाद। और ये मुझे वीक हो गया, आई थिंक ये मैंने इसकी वीडियो भी अपलोड की हुई है, और उसी दिन से मैंने इसको यूज़ करना शुरू किया हुआ है। उस दिन से लेके अब तक मैंने अपने बात के बाद मैं इसको जस्ट 2 to 3 ड्रॉप्स इसके लेती हूँ, और मैं अपने बालों के एजिस पे, मतलब टोटल नीचे से स्प्लिट्स पे लगाती हूँ। आज तक अपने बालों पे अप्लाई करो इसको, और जो आपको इसके रिजल्ट्स मिलेंगे ना, आप लोग डेफिनेटली बहुत खुश हो जाओगे, आपके बालों की कोई प्रॉब्लम नहीं बचेगी, ठीक है जी। तो ये मेरा थर्ड स्टेप था। उसके बाद मेरा जो फोर्थ स्टेप है, विच इज़ माई हेयर मिस्ट, दिस इज़ ऑल्सो फ्रॉम नेचर नेस्ट बाय सना आबिद, ठीक है। लव ड्रॉप का ये हेयर मिस्ट है। मैंने जब इसको मंगवाया था, मुझे कुछ इसकी फ्रेगनेंस का आइडिया नहीं था कि ये किस तरह की इसकी फ्रेगनेंस है, कैसी नहीं है, क्योंकि इनके पास 3 टाइप के जो है वो हेयर मिस्ट हैं, लेकिन ये बाई गॉड बहुत अच्छा है, बहुत माइल्ड खुशबू है, बहुत ही डिसेंट खुशबू है, बहुत वो जो होता है ना तेज़ खुशबू वैसी नहीं है। आपके हेयर्स में जब ये अप्लाई होता है ना, तो उसके बाद आप तकरीबन 1.5 डे तक, मतलब 1.5 दिन तक आपके बालों से खुशबू आती रहती है। सर्दियों में तो ये इतना स्टे कर पा रहा है, गर्मियों में ये इतना स्टे करेगा नहीं करेगा वो मुझे नहीं पता। सर्दियों में तो 1.5 दिन तक आपके बालों में स्टे करता है, लेकिन गर्मियों में कितना करेगा कितना नहीं करेगा वो आई डोंट नो, लेकिन सर्दियों में तो कर रहा है, ठीक है। सो ये मेरा फोर्थ स्टेप है। उसके बाद आ जाते हैं सबसे मेन इंग्रेडिएंट, जो कि हम आजकल ज़रूरत ही नहीं समझते इसकी अपने बालों पे अप्लाई करने के लिए, विच इज़ आवर हेयर ऑयल। दिस इज़ अजूरे ऑयल बाय H&H, टोटली बार्बन हेयर ऑयल है। इसमें हेयर ऑयल काफ़ी ज़्यादा ऐड किए हैं इन्होंने, जितने भी एसेंशियल हेयर ऑयल हैं। जैसे के बारे में बात करते हैं, दिस इज़ द अजूरे बाय H&H, लिटरली दिस इज़ द बेस्ट ऑयल एवर। मैंने इसको कुछ हफ्तों पहले यूज़ करना शुरू किया है, इसकी भी वीडियो मैंने अपलोड की हुई है, और वो भी आप जाके देखो। ये हेयर ऑयल जो इसके फ़ायदे हैं, जिसके जो फ़ायदे हैं, विच इज़ फर्स्ट ऑल इसका जो बेस्ट चीज़ है ना, वो ये है कि बहुत सारे हेयर ऑयल ऐसे होते हैं जो कि आपके बालों को तोड़ना शुरू कर देते हैं जब आप उनको यूज़ करते हो। हेयर ऑयल से काफ़ी ज़्यादा से हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन ये वन ऑफ द बेस्ट हेयर ऑयल मैंने जो अब तक यूज़ किया है, जिससे मेरे हेयर फॉल तो बिल्कुल नहीं हुआ, ठीक है। हेयर फॉल होना ऑयल का ये नहीं होता कि वो ऑयल ठीक नहीं है, नहीं, बहुत ज़्यादा ऑयल्स के साथ जो है ना वो हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन मकसद ये है कि ऐसा ऑयल यूज़ करो जिससे आपका हेयर फॉल बिल्कुल भी ना हो, ठीक है। इसमें काफ़ी ज़्यादा एसेंशियल ऑयल्स ऐड हैं, जिसमें रोजमेरी है, नीम ऑयल है, ऑर्गन ऑयल है, कोकोनट ऑयल है, जो कि आपके बालों का डैंड्रफ खत्म करता है, आपके बालों को रीग्रोथ करना शुरू करता है। आपके सर में से किसी हिस्से पे बाल खत्म होना शुरू हो गए हैं ना, इसकी वजह से वो हेयर्स वापस आना शुरू हो जाएंगे। इवन कि आपके फोरहेड पे जो बेबी हेयर्स होते हैं वो भी आना शुरू हो जाएंगे। रीग्रोथ बहुत बेस्ट ये हेयर ऑयल करता है, ठीक है। डेफिनेटली ये इससे आप जो फ़ायदे हासिल करोगे ना, बहुत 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 खुश होने वाले हो, ठीक है। क्योंकि मैंने इसको जो यूज़ करना शुरू किया, मैं इसको वीक में 2 से 3 बार ऑयलिंग करती हूँ अपने बालों में, सारा हफ्ता मैं ऑयलिंग नहीं करती, ठीक है। अगर आप एक बार भी वीक में यूज़ कर लोगे तो भी आपको इसके अच्छे रिजल्ट्स मिल जाएंगे, अगर आप 2 बार भी यूज़ कर लोगे तो भी अच्छे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। ये टोटली मरियम परवेज़ आपने सुना होगा, लड़की, उससे उसकी भी ये रिकमेंडेशन है, वो भी अपने रोज़मर्रा यूज़ में इसको यूज़ करती है। सो ये हेयर ऑयल भी बहुत ज़्यादा बेस्ट और एसेंशियल पार्ट है आपकी हेयर केयर रूटीन में, जिसको आप स्किप नहीं कर सकते, ठीक है जी। सो दीज आर द प्रोडक्ट्स जो कि मैंने सारी आपको बताई हैं, ठीक है। अब इनकी फ्रेगनेंस की बात की जाए, शैम्पू की फ्रेगनेंस बहुत अच्छी है, हेयर मास्क की फ्रेगनेंस माइल्ड सी है, बहुत ज़्यादा तेज़ जो है ना वो खुशबू नहीं है इसकी, बहुत अच्छी सी परफ्यूम टाइप की इसकी खुशबू है। थर्ड पे जो हमारा हेयर सीरम है, इसकी तो खुशबू के क्या ही कहने, इसको लिटरली लगाने के बाद ना मूड फ्रेश हो जाता है, बहुत अच्छी खुशबू है इसकी। आप इसको जब अप्लाई करते हो अपने हैंड्स पे लगा के, आप इसको बालों पे अप्लाई करते हो, बहुत ही खुशबू प्यारी और माइल्ड सी खुशबू आती है, मुझे इसकी खुशबू पर्सनली बहुत अच्छी लगती है, ठीक है। जिसके बाद थर्ड पे जो हमारे पास है वो हमारे पास हेयर मिस्ट है, इसकी फ्रेगनेंस भी बहुत अच्छी है, बहुत माइल्ड सी फ्रेगनेंस है, बहुत अच्छा फील आता है। आपके बालों में से जब खुशबू आ रही होती है ना, तो इंसान को खुद ही बड़ा अच्छा फील होता है, बड़ा कॉन्फिडेंट हम लड़कियां फील करती हैं, ठीक है जी। उसके अलावा इस हेयर ऑयल की बात कर जाए तो इसकी भी खुशबू इतनी बुरी नहीं है, जैसे कि अक्सर हेयर ऑयल्स की खुशबू होती है, बट इसकी जो खुशबू है वो बहुत अच्छी है, मतलब इतनी बुरी नहीं है कि आप लगाने के बाद अपने नाक पे हाथ रखो और आपके आसपास वालों को भी हाथ रखना पड़े, ऐसी नहीं है, बहुत अच्छी खुशबू है इसकी। और लिटरली इसकी
क्वांटिटी भी काफ़ी अच्छी है, क्वालिटी तो इसकी अच्छी है ही, वो मैंने आप लोगों को बताया है। इसका जो यूजेज है वो बैक साइड पे लिखा हुआ है, ठीक है सारा। आप इसको विंटर्स में कितना टाइम यूज़ कर सकते हो, कितने टाइम रख सकते हो बालों पे, और समर में कितना टाइम रख सकते हो, वगैरह वगैरह, ठीक है। सो आप जब इसको बाय करोगे सो यू कैन सी दिस काइंड ऑफ डिटेल्स बैक ऑफ द बॉटल, ओके। अब बात करते हैं यूजेज की। मैंने हमेशा ये बात की है, जब भी प्रोडक्ट्स आप कोई बाय करते हो उसकी गाइडलाइन के बगैर प्रोडक्ट्स को यूज़ करना जस्ट पैसे वेस्ट करने के बराबर होता है, ठीक है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई ऐसी प्रोडक्ट्स हो जिसका यूजेज कुछ है, मतलब उसको यूज़ करने का तरीका कुछ है और आपने किसी और तरीके से उसको यूज़ किया है, फिर भी आपको उसके वैसे ही रिजल्ट्स मिले हैं। नेवर, ऐसा होता ही नहीं है, ठीक है। आपको प्रोडक्ट्स बाय करनी है, करो। एक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स होती हैं, उनकी गाइडलाइन थोड़ी सी ले लिया करो ताकि आपके पैसे जो हैं वो वेस्ट ना जाएँ, ठीक है। इस हेयर मास्क को जो मैं यूज़ करती हूँ रूटीन, क्योंकि मैं यहाँ पे अपनी रूटीन बता रही हूँ, इसलिए मैं आपको बिल्कुल वैसे तरीकेकार बताऊँगी जो मैं खुद यूज़ करती हूँ जिस तरह से, ताकि आपको भी वैसे ही रिजल्ट्स मिलें, ठीक है। इसके बाद इसकी बात कर ली जाए, इस हेयर मास्क को मैं यूज़ करती हूँ, इसको मैं आफ्टर बाथ यूज़ करती हूँ। आप इसको बिफोर बाथ भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको बिफोर बाथ यूज़ करना है तो आप इसको हेयर्स पे लगा के, ठीक है, 15 मिनट तक 10 to 15 मिनट तक आप इसको स्टे दो, देन आप अपने हेयर वॉश कर लो। और दूसरा इसका तरीका है, इसको आफ्टर बाथ भी यूज़ किया जा सकता है, ठीक है, जिस तरह की मैं करती हूँ। मैं इसको आफ्टर बाथ यूज़ करती हूँ। मैं शैम्पू करने के बाद बालों को जस्ट इसको हल्का सा इसकी लिटिल अमाउंट लेती हूँ और अपने बालों पे अप्लाई करती हूँ और 3 से 4-5 मिनट तक मैं इसको रहने देती हूँ। देन मैं इसको वॉश कर लेती हूँ और बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद थर्ड पे हमारे पास सीरम आ जाता है। इसका यूजेज किस तरह से है? इसका यूजेज इस तरह से है कि आप बालों को धो के बाहर आ गए, ठीक है, आपने इसके 2 से 4 ड्रॉप्स लिए अपने हाथों पे, अपने बालों की लेंथ के हिसाब से देख लीजिएगा। अगर आपके बाल लंबे हैं, जिस तरह के मेरे लंबे और घने बालों पे ऑब्वियसली थोड़ी सी अमाउंट ज़्यादा लगती है, थोड़ा सा जस्ट आप 2 to 3 ड्रॉप्स आप लो हाथ पे और उसको अपने बालों पे टोटल जो है ना स्कैल्प से लेके नीचे तक बालों पे अप्लाई करो। इसके बहुत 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 अच्छे रिजल्ट्स आप लोगों को मिलेंगे। उसके अलावा इसका यूजेज तो आपको पता ही होगा, गीले बालों में आप इसको स्प्रे कर लो और इसकी बहुत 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 अच्छी और मज़ेदार सी खुशबू है आपके बालों में से आती रहेगी और आप भी खुश रहेंगे और आसपास वालों को भी रहने देंगे, ठीक है। और थर्डली इसका बात कर ली जाए तो मैं इसको वीक में तकरीबन 2 से 3 बार यूज़ करती हूँ हेयर ऑयल को। आप भी चाहें तो इतना यूज़ कर सकते हैं। अगर आप थोड़ा ज़्यादा भी यूज़ करना चाहें, लाइक जैसे डेली रूटीन में भी हेयर ऑयलिंग कुछ लोग करते हैं, तो भी आप कर सकते हो, कोई इसमें इशू नहीं है। ये आपको कुछ हार्मफुल इफेक्ट नहीं देने वाला। उसके अलावा इन सब प्रोडक्ट्स में किसी किस्म का कोई केमिकल ऐड नहीं है। इन सब प्रोडक्ट्स की जो है वो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हैं, किसी किस्म की इसमें केमिकल्स ऐड नहीं है। शैम्पू की मैं बात नहीं करती क्योंकि शैम्पूज़ में अक्सर ऐसी चीज़ें होती हैं, लेकिन लॉरियल की चीज़ों में मुझे नहीं लगता कि इनमें किसी किस्म के कोई केमिकल्स यूज़ हुए हैं जिनसे आपके बालों को हार्मफुल इफेक्ट का सामना करना पड़ सकता है। सो बाकी सारी प्रोडक्ट्स जो है वो टोटल ऑर्गेनिक है। ऑयल, मास्क, सीरम, एवरीथिंग। और इनकी प्रोडक्ट्स नेचर नेस्ट वालों की तो आपको पता होगा कि काफ़ी ज़्यादा ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हैं। अच्छा जी, सो दीज आर द प्रोडक्ट्स जो कि मेरी हेयर केयर रूटीन थी। इसका यूजेज मैंने आपको बताया है, इसके मैंने आपको फ़ायदे बता दिए हैं, मैंने हर चीज़ आपको इसके बारे में बताई है। अब अगर आप लोगों को समझ नहीं आ रहा था ना कि हम क्या क्या बाय करें, क्या क्या अपने हेयर केयर रूटीन में ऐड करें, तो हमारे हेयर डैमेज से बच जाएंगे, हेयर फॉल रुक जाएगा, हेयर डैंड्रफ खत्म हो जाएगा और हमारी जो वो 2 मुँहे बाल हैं, ठीक है, 2 मुँहे लोग तो हमारे होते ही हैं आसपास, लेकिन 2 मुँहे बालों से अवॉइड किया करें। कुछ ट्रिमिंग 1-2 मंथ बाद थोड़ी हील जुल करके ना, तो ट्रिमिंग भी करवा लिया करें अपने बालों की, क्योंकि बालों की केयर जो है ना वो जैसे सारी प्रोडक्ट्स के साथ तो होती है, लेकिन उसकी थोड़ी बहुत ट्रिमिंग भी करवा लेनी चाहिए। थोड़ा पर्सनल हो रहा है लेकिन इट्स ओके, आपके फ़ायदे की बात है, ठीक है। उसके बाद ये सारी रूटीन थी मेरी जो कि मैं यूज़ करती हूँ। अगर आपने सेम टू सेम भी रूटीन फॉलो करनी है तो आप कर सकते हो, क्योंकि इसमें ऐसा तो कुछ नहीं है जो कि मेरी हेयर टाइप को सूट किया और आपकी को नहीं करेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई लेकिन मैं आप लोगों को डिटेल के साथ बताना चाहती थी, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारी लड़कियों को ये समझ नहीं आ रहा होता कि हम क्या क्या चीज़ें अपने जो है ना वो हेयर रूटीन में ऐड करें तो हमारे हेयर्स बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। ये वाली रूटीन ऐड करो, बहुत अच्छे हो जाएंगे, ठीक है। डेफिनेटली मैं इसकी, ये मेरी पर्सनल हेयर केयर रूटीन है। उसके अलावा कुछ भी, कोई भी ऐसी प्रोडक्ट नहीं होती जो वन नाइट गेम होती है। कोई भी चीज़ आपको वन नाइट में फ़ायदा नहीं देती है। बस आपको चूज़ ये करना होता है कि प्रोडक्ट्स वो वाली पकड़ो जिसका वाकई फ़ायदा हो भी, ठीक है। मास्क का मुझे 1 मंथ में बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले थे। सीरम का मुझे 2 हफ्ते में बड़े अच्छे रिजल्ट्स मिलना शुरू हो गए हैं। शैम्पू का मेरा फर्स्ट वॉश से मेरा बहुत अच्छा चल रहा है, ठीक है। और ऑयलिंग मेरी टू टाइम आई थिंक मैंने इसे यूज़ किया होगा, मेरे बाल काफ़ी अच्छे हेल्दी फीलिंग देना शुरू हो गए हैं। सो इतना का टाइम प्रोडक्ट्स को रखा करें ताकि आपकी जो जिस तरह से आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं उस तरह प्रोडक्ट्स आपकी उम्मीदों पे पूरा उतर सकें। सो दिस इज़ द वीडियो फॉर यू। आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए इन्फॉर्मेटिव हो, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ जिनके भी बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो गए हैं विंटर्स की वजह से, या वो उनकी रोज़ स्टाइलिंग करनी पड़ती है तो उनके बाल बहुत ज़्यादा उतरते हैं, डैंड्रफ हो गया है, बहुत ज़्यादा फ्रीजी लुक देना शुरू हो गया है। सो दिस रूटीन इज़ फॉर यू गर्ल्स। इसको आप लोग अप्लाई करो, यूज़ करो, इसको बाय करो, अपनी रूटीन में लेके आओ। आप होपफुली आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक करना, शेयर करना, और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सो डू सब्सक्राइब दिस चैनल। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है यहाँ पे। तो अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होंगे, तब तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।